वो देखो साहब, आज आप यहाँ सुजानगढ़ देखिए, रात बारिश हुई भी देखो पूरा मतलब वो जो बस स्टैंड है पूरा पानी में भर रही है। देखो कि यहाँ भर रही है, देखो छब्बा सबको इधर समुंदर हो रही है। वो सुजानगढ़ को नज़ारो देखो और इन ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। और वो देखो पुराना बस स्टैंड है, लाड़नू बस स्टैंड बोला इन्हें सुजानगढ़ का। मैं जगह को आप वीडियो दिखावा, देखो देखो कि यहाँ पानी भर रही है। वो देखो साहब गड़िया पूरी पानी में भर भी है। देखो छब्बा छब। वो सुजानगढ़ को मार्केट है, देखो आगे सब्जी मार्केट है, वो भी फुल भर रही है। वो देखो रोड पर पानी भर रही है सर, बिल्कुल रोड है। देखिए डब्बा डब पानी देखो। वो सुजानगढ़ को नज़ारो देखो और इन ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो। सुजानगढ़ में आफत की बारिश देखो, आप बहुत नुकसान करिए लोगों के लिए। देखिए आज आप दिखा रहे हैं एक वीडियो।